कि ये एक जियोपॉलिटिकल टेररिज्म का बेस बनाने की कोशिश की जा रही है। नमस्कार दर्शकों, मैं विनोद जूनियर आप सभी का P3 भारत में स्वागत करता हूं। आज हम बात कर रहे हैं चोर मचाए शोर की। चर्चा हमारे साथ यही होगी। चर्चा में शामिल होने के लिए इस वक्त हमारे साथ P3 भारत के चीफ एडिटर राजेंद्र कुमार सचदेवा जी मौजूद हैं। सचदेवा साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है चर्चा में शामिल होने के लिए। वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ मौजूद हैं राजीव सक्सेना जी, सर आपका भी स्वागत है। अब चर्चा ये भी होने लगी, स्लोगन ये भी आने लगा है कि चोर मचाए शोर। हाँ, ये नारा मेरे द्वारा दिया गया है, जिसमें जब उन्होंने कहा कि वोट चोर गद्दी छोड़, तो मुझे लगा चोर मचाए शोर कर रहा है एक ऐसी पार्टी का व्यक्तित्व जिस पार्टी के ऊपर वोट चोरी का एस्टेब्लिशमेंट हो चुका है। यानी कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि इंदिरा गांधी जी का, शायद विनोद जी आपको याद ना हो, वो सक्सेना साहब अच्छे से समझेंगे, 1975 में इंदिरा गांधी के चुनाव को निरस्त कर दिया गया था सुप्रीम कोर्ट में भ्रष्टाचारी के नाम पर, वोट चोरी के नाम पर। और ये लगातार जब से बैलेट बॉक्स का सिलसिला चला, बैलेट बॉक्स के सिलसिले में हमेशा वोट चोरी हुई। और वो उस समय किस समय सत्ता में थे, यानी कि जितने साल कांग्रेस या उनके समर्थक दल सत्ता में रहे, तो वो बैलेट बॉक्स के नाम पर ही रहे, क्योंकि उनको खुद ये महसूस होता है। अगर आप देखें तो उन्होंने ईवीएम पर पहले मुद्दा उठाया, ईवीएम पर सक्सेस नहीं हुए, कोर्ट तक में गए, ईवीएम भी पूरी तरह से बता दी गई, फिर उसके बाद वीवीपैट भी लगवा दिया गया। इसके बाद भी अब उनके पास ईवीएम का मुद्दा नहीं बचा, तो जब एसआईआर शुरू हुई तो पहले तो एसआईआर को ऑब्जेक्ट किया गया। जब एसआईआर के मामले में कुछ नहीं हुआ, कोर्ट में चलता रहा और एसआईआर रोक ही नहीं गई। ऐसी स्थिति में वोट चोरी का, यदि वो मानते हैं, सक्सेना साहब, मैं आपको बताऊं कि वोट चोरी के बारे में जो प्रेजेंटेशन राहुल गांधी ने दिया, वो कर्नाटका की बात कही। तो यदि अगर आपका ऐसा आपके पास सबूत है तो कोर्ट में जाइए, जैसे इंदिरा गांधी का चुनाव निरस्त हुआ था, कर्नाटका का चुनाव निरस्त हो सकता है। अब वो इतने साल बाद की बात उठाकर एसआईआर से कनेक्ट कर यानी कि वो लोग इतने गंभीर नहीं हैं कि जिस पे सरकार का मामला हुआ, गंभीर महाराष्ट्र के केस में वो कहना चाहते हैं और कर्नाटका के केस में कहना चाहते हैं, जिसमें काफ़ी समय निकल चुका है, तो समय न वो कोर्ट जा सकते हैं। लेकिन जैसे ही एसआईआर का मुद्दा आया, उन्होंने एसआईआर के मुद्दे को वोट चोरी के नाम पर कन्वर्ट कर दिया और चुनाव आयोग को टारगेट किया। तो मुझे लगता है कि ये एक सोची समझी साजिश है, और इस साजिश में आपको नज़र आ रहा है कि राजनीतिक दल हैं, लेकिन मुझे नज़र आ रहा है कि ये एक जियोपॉलिटिकल टेररिज्म का बेस बनाने की कोशिश की जा रही है। सर, क्या कुछ ऐसा है क्या? अब जियोपॉलिटिक्स से तो आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम पे पॉलिटिक्स का बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है। अब जब से मल्टीनेशनल कॉर्पोरेट सेक्टर इंडिया में आ गया है और कॉर्पोरेट सेक्टर का पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग्स वगैरह शुरू हो गई है, इसमें अगर आप मने करते हैं तो ये आंख मूंदना है, ये एक ग्राउंड रियलिटी है। इलेक्शन कमीशन को इसे गंभीरता से खुद भी लेना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2 बात ये, मतदाता सूची जो पुनरीक्षण है, ये एक अभियान है, ये कोई वोट चोरी वोरी का मुद्दा नहीं है, ये हमेशा चलता रहा है, 1952 से चल रहा है। मतदाता सूची अगर पवित्र नहीं रहेंगी, इलेक्टोरल कॉलेज पवित्र नहीं रहेगा, तो फिर आपका इलेक्शन। मैं सक्सेना साहब आपकी बात पे ऑब्जेक्शन कर रहा हूँ। पवित्र है आज की तारीख में, एक पवित्र वर्किंग को ऑब्जेक्ट किया जा रहा है। जहां तक पुनर्निरीक्षण का सवाल है, ये एक प्रोसेस है, इसमें गलतियां भी होती हैं, इसमें मिस्टेक भी होती है। कोई मरा हुआ व्यक्ति है, कोई जिंदा व्यक्ति है और उसको मरा साबित कर दिया गया, कोई मरे हुए व्यक्ति का वोट चल रहा है, ये एक प्रोसेस है, कंटिन्यूअस प्रोसेस। तहसील रिकॉर्ड नहीं होते। तो इससे ये बताइए कि अगर तो वहां पर ईमानदारी की बात, अगर आपने अपनी उम्र में, मैं बचपन में कई बार देख चुका हूँ, कई लोग जब चुनाव हो रहे होते हैं, कई लोग खड़े होते हैं कि मेरा नाम हट गया है। यानी कि ये तो एक व्यक्ति का अटेंशन की जरूरत है कि अगर मेरा नाम हट गया है तो मेरी ये ड्यूटी बनती है कि मैं अपना नाम जुड़वाऊं। ये चोरी कैसे हो सकती है? चोरी तो उसे कहा जाए कि उसका उपयोग हो गया हो। कि एक सूची में ये मैं इलेक्टोरल कॉलेज की पवित्रता रहनी चाहिए, जो निर्वाचक मंडल है वो मतदान करे। और ऐसे तो प्रधान भी नहीं चुन पाएगा, अगर आप बाहर के लोग ले आएंगे प्रधान, गांव वालों का कहाँ चुन पाएगा? आप बताइए, गांव, कम से कम गांव का तो आदमी होना चाहिए ना जो मतदाता है। तो ये पूरा परिवेश इसी परिवेश में देखना चाहिए। तो आपको ये लगता है कि केवल जो है नाम केवल चेंज, यानी कि नाम जो थे वो किस किस के देखे गए कि नाम किसका है किसका नहीं है,
जिसका 2 बार था उसका हटाया गया, या जो खत्म हो गया, जिसकी डेथ हो गई, उसका नाम हटा दिया गया। आप बिहार के मतदाताओं की संख्या जानते हैं? करोड़ों में है। अगर उस पर करोड़ों में 65 लाख लोगों को उन्होंने चिन्हित किया है। अब उन्होंने एक पब्लिकेशन कर रखा है कि आप इस 65 लाख लोगों को हम हटा रहे हैं जिसका कि हमें वेरिफिकेशन नहीं हो पा रहा है। उसमें अगर ये ईमानदार होते, और जैसा कि मैं आपसे कह रहा हूँ और आप उसको और मेरी बात को ध्यान रखेंगे कि पॉलिटिक्स में कोई भी काम किया जाता है, विनोद जी ध्यान रखिए, उसका बहुत दूरदृष्टि से देख के किया जाता है। तो आप इनको आसान मत लीजिए। अगर इन्होंने वोट चोरी का मुद्दा उठाने की कोशिश की है तो वो बैक्ड बाय समथिंग प्लान्ड है, और वो निश्चित रूप से हमारे देश की जनता को समझ में आना चाहिए और सरकार को भी इस पर नज़र रखनी चाहिए। क्योंकि ये पॉलिटिक्स में एक हमेशा ध्यान रखता है कि जब राजा को चाहिए कि अपने नाक कान आँख खुली रखे, और राजा यहाँ पर जनता भी है, जनता ही राजा है, तो जनता को नाक कान आंख खुले रखने चाहिए कि उनको जो बात कही जा रही है वो सही है या उसके पीछे का गहरी साजिश क्या है। क्योंकि राजनीति में कोई भी स्टेप, कोई भी मेहनत ऐसे नहीं की जाती है विनोद जी। अगर ये भी मेहनत कर रहे हैं तो इसके पीछे मैं बार बार इस्तेमाल करूंगा, जियोपॉलिटिकल एक इम्प्लीमेंटेशन है। एक पॉलिटिकल केवल आपके देश के पॉलिटिशियंस नहीं है, इसके पीछे दिमाग बाहर के पॉलिटिशियंस का भी है। मेरा नाम, ये मैं पहला नाम दे रहा हूँ, जियोपॉलिटिकल टेररिज्म। अभी तक आपने टेररिज्म देखा था कि गोली मार के लोग चले जाते थे, यहाँ पर पॉलिटिकल टेररिज्म है, और ये देश टू देश बढ़ता जा रहा है। और इसमें जो बड़े देश हैं वो चाहते हैं कि उनके छोटे देश, उनके साथ के छोटे देश हमेशा इसी तरह से उलझे रहें और तरक्की ना करें। कमोवेश गलती उनसे ये हो रही है कि वो भारत से भिड़ रहे हैं। सक्सेना साहब कितनी सच्चाई मानते हैं? पॉलिटिकल सिस्टम को इम्पैक्ट डालने की तो कोशिश सभी करते हैं, आपको मालूम है। हमारे पार्लियामेंट में डिप्लोमेटिक गैलरी है, सब ऑब्जर्वेशन करते हैं। मैं सक्सेना साहब आपका ध्यान दे, मेरे को एकदम बात याद आ गई, मैं बीच में टोक रहा हूँ आपको। आपने हमारे देश के एक प्रसिद्ध और एक मुज्जद और एक इज्जतदार प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी का हश्र देखा था, वो मुझे घटना याद आ रही है, उसमें भी जियोपॉलिटिकल टेररिज्म ही था। आपका विचार सामान्य। और आज भी हमारे जियोपॉलिटिकल टेररिज्म हमारे देश के प्रधानमंत्री एवं उसकी सरकार को हिलाने के लिए कोशिश की जा रही है। वो सफल और असफल होना एक अलग बात होती है। भाई मैं तो केवल एक टर्म्स में देखता हूँ कि पॉलिटिकल पार्टियों को बिहार के एजेंडे बताने चाहिए जनता के सामने। मतदाता सूची में उसका नाम है या नहीं, ये जनता का काम है, जनता को पूरा मौका बिल्कुल सही कह रहे हैं। और ये पॉलिटिकल पार्टी के एजेंडे में नहीं है। दूसरी चीज, ये करते क्या हैं? अगर मतदाता सूची का पुनरीक्षण नहीं कराते हैं या अपने लेवल पे इसका स्क्रीनिंग नहीं करते हैं तो ये पॉलिटिकल पार्टी चुनाव आयोग से मिली हुई तमाम सुविधाओं का क्या उपयोग करते हैं? सर मुझे मतदाता सक्सेना साहब, मुझे एक बात और लग रही है कि इसमें चुनाव आयोग बार बार आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जवाब देता है और उसके बाद उनको बुलाता है और राजनीतिक दलों को बुलाता है कि आप आइए, जो भी आपके पास परेशानी है वो। कई लोग सुप्रीम कोर्ट ने भी बुलाया कि आप हलफनामा दाखिल करिए। अच्छा, तो वहां विपक्षी दल नहीं जाते हैं और उसके बाद वोट चोरी का मुद्दा फिर से बनाए रखना चाहते हैं। तो उसके पीछे सिर्फ एक ही मंशा है कि उन्हें इस देश में अराजकता फैलाने के लिए कहीं से हायर किया जा रहा है। नहीं, पहले तो आप मैं एक चीज केवल आपसे कहना चाहता हूँ, पॉलिटिकल पार्टियां जो बिहार में एक्टिव हैं वो अदालतों में जाएं ना जाएं, एक हलफनामा अपने अकाउंट्स का ये दें कि उनने पॉलिटिकल पार्टी के रूप में जो चंदा लिया है उसमें से कितना % मतदाता सूची के पुनरीक्षण और इस मैकेनिज्म के ऊपर खर्च किया। 1 रुपया खर्च नहीं। मैं एक बात और कहना चाहता हूँ। एक बात ये बताइए, आप दोनों एक बात बताइए। पहले तो वोट चोरी का जो मामला उठ रहा है, ये बार बार वोट चोरी पुनरीक्षण का कार्य है ये, जो केवल मतदाता सूची में चेकिंग हो रही है, या फिर इलेक्शन को ईवीएम से तात्पर्य है? मैं आपसे पत्रकार होने के नाते पूछना चाहता हूं कि एक बात, किसी मुद्दे पर आपने एसआईआर के अगेंस्ट गए, वो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, फिर आपने वोट चोरी का मुद्दा उठाया, चुनाव आयोग ने पूरा जवाब दिया, उसके बाद भी वो सेम पैटर्न पे वोट चोरी का मुद्दा लगातार बिना रुके
वो बोलते जा रहे हैं, तो इसके पीछे क्या आधार हो सकता है? जो मैं आपसे कह रहा हूँ कि इसके पीछे यही आधार है कि वो रोज और हमेशा, सक्सेना साहब एक बात ध्यान है कि अगर आप एक झूठ को 100 बार झूठ को बोले तो वो सच लगने लगता। आपने नया नाम तो दे दिया जी। आपने अमेरिका के बारे में कहा कि डोनाल्ड ट्रंप जो है अमेरिका को गर्दिश में लेके जा रहे हैं जी, वो बात सामने आने लग गई है। आप काफी दूरदर्शी व्यक्ति हैं। अब रिवर्सल होगा उनके साथ। आप काफी दूरदर्शी व्यक्ति हैं सचदेवा साहब भी। और दूसरा सवाल मैं यही कर रहा था, एक जरा समझाइए कि क्या बिहार के इलेक्शन को लेकर के वोट चोरी की बात हो रही है या फिर ईवीएम मशीन को लेकर चोरी की बात चल रही है? देखिए, अगर आपने सुना हो तो ईवीएम का तो नाम ही नहीं ले रहे हैं आप। वो उस समय टारगेट कर रहे हैं। अगर आप उनका रूट देखें तो उन्हें टारगेट चोरी कैसे, देखिए उनका, हाँ यस, यही आपको समझना चाहिए। उनका टारगेट चुनाव आयोग है, यानी कि जो इलेक्शन कराने वाली संस्था है उसको बदनाम कर दो, फ्यूचर में उसी के नाम पर हम लोग अराजकता फैला पाएं। अब वोट चोरी तो रियलिटी में ये होती कि एक इलेक्शन हो गया होता और उसके इमीडिएट आपने उठाया होता कि साहब ये पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी में ऐसा हो गया। यदि पुनर्निरीक्षण की बात है तो बिहार में पुनर्निरीक्षण अभी SIR हो रहा है। वहां का जो विपक्षी सांसद है, मान लीजिए एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में कुछ नाम कट गए, तो अगर ईमानदारी होती तो वो अपने उस व्यक्तियों को लेकर जाता कि साहब आप इनके नाम गलत काटे हैं। वहां रिप्रेजेंटेशन कहलाता कि आप जनता के प्रतिनिधि हैं, जनता को लेके जा रहे हैं। वो जनता को तो नहीं ले जा रहे हैं बल्कि जनता को एड्रेस कर रहे हैं कि आपके वोट की चोरी हो गई है। अभी आपने देखा कि वोट अधिकार यात्रा निकाली उन्होंने, तो मुझे नहीं समझ में आया कि वो वोट अधिकार यात्रा क्या कहना चाहते थे कि साहब आपका अधिकार है। तो वो उनको पता है मेरा अधिकार, जनता को पता है कि वोट देने का मेरा अधिकार है। ये कौन से वोट के अधिकार? मुझे तो लगता है कि वोट कर्तव्य यात्रा निकलनी चाहिए थी कि यानी कि जो वोटर है उसका कर्तव्य है कि उसका नाम कट गया है या जुड़ गया है, ये उसका कर्तव्य है क्योंकि उसी के पास एक अधिकार है। और अगर यदि अधिकार मान लो उसका किस तरह से चिन गया है तो ये वोटर का कर्तव्य बनता है कि वो अपना नाम पर्टिकुलर वहाँ पर जुड़वाए, या उसके पास मालूम है कि उसका पड़ोसी या उसके घर का व्यक्ति वो इस समय मौजूद नहीं है तो उसका नाम कटवाए। तो यहाँ पर वोट अधिकार यात्रा की जगह वोट कर्तव्य यात्रा निकलनी चाहिए, वोटर कर्तव्य यात्रा। सक्सेना साहब जी, जो सवाल मैंने अभी सचदेवा साहब से किया वही आपसे भी कर रहा हूँ। इतना बड़ा हो हल्ला हो गया, वोट चोरी जी, और नारा भी दिया गया सदन में कि वोट चोर गद्दी छोड़, इस तरह की कुछ चीजें सवाल भी आए सामने। अब ये गद्दी की बात समझ में नहीं आ रही कि चुनाव आयोग से कहना चाहते हैं या प्रधानमंत्री से कहना चाहते हैं। भाई आप चुनाव आयोग को टारगेट कर रहे हैं। बिल्कुल सही बात है। चुनाव आयोग, मैं ये नहीं मान पा रहा हूं चुनाव आयोग की, मैं समझता हूं कि काफी सहनशीलता है। चुनाव आयोग को इनके खिलाफ डिफेमेशन फाइल करना चाहिए। नहीं, बात आपकी ठीक है, विशेषकर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कि मुझे टारगेट किया जा रहा है कि मैं सरकार के हाथ खेल रहा हूं, मैं ये कर रहा हूं, मैंने वोट चोरी कर ली है, और इस तरह के वो हर बार प्रेस कॉन्फ्रेंस पे कह रहे हैं कि इस तरह के एलिगेशन लगाना लोकतंत्र में खराब है। तो मैं समझता हूं कि एक उन्होंने लिमिट भी थी कि इतने दिन तक आप मेरे को ऑब्जेक्शन दे दें, उसके बाद भी अगर आप वोट चोरी का मुद्दा रखना चाहते हैं, इसके पीछे इसका मतलब है कि मंशा कुछ और है, दिखावा कुछ और है। सक्सेना साहब, लास्ट सवाल क्लियर कर दीजिए जी कि बिना इलेक्शन के वोट चोरी कैसे संभव हो सकती है? पहला सवाल। दूसरा ये है, जब ईवीएम मशीन हो गई है, इलेक्ट्रिक सिस्टम हो गया है, बैलेट पेपर से तो एक बार को बूथ कैप्चरिंग का सिस्टम माना जा सकता था कि हो रहा है, लेकिन जहाँ डिक्लेयर है कि 1 2 3 4 5 उसमें आप जो बटन दबाएंगे भाई वोट जाएगा आपका। हाँ बिल्कुल। तो ये बताइए कि इलेक्शन की बात कर रहे हैं, पहले जो चुके उसमें वोट चोरी की बात हो रही है, या फिर बिहार के इलेक्शन को लेकर मैं आपको बता रहा हूँ मतदाता सूची से नाम हटाएगी उसमें चोर मचाए शोर का अभी एक ज्वलंत उदाहरण है। जो खुद चोर हैं, उपराष्ट्रपति के चुनाव में चोरी उनकी हो गई है। अब इसमें भी क्या प्रधानमंत्री ने किया या गृह मंत्री ने किया या चुनाव आयोग ने किया? बोल रहे हैं बिल्कुल, वो खुद ही चोर हैं, उन्हीं के कार्यकर्ता चोर हैं। उन्होंने अगर वहां क्रॉस वोटिंग की है तो ये वोट चोरी अपने लोगों से कहें कि आप वोट चोरी करके दूसरे को दे आए हैं। और आप बिल्कुल खुलकर बोल रहे हैं। बिल्कुल खुल के बोलने में इसमें क्या बुराई है? जब ईवीएम, यस मैं आपकी बात को पूरा बल देता हूं कि जब सारी चीजें ईवीएम से हो रही हैं तो क्योंकि वो संख्या के नाम पर कहते हैं भाई 700 लोग हैं, एक कमरे के बंद में हो रहा है जिसमें सांसद खड़े हैं, तो बैलेट बॉक्स चोर की करके उठा के नहीं ले जाएगा, चोर मचाए वहां पर शोर नहीं मचा पाएगा। तब उन्होंने बैलेट बॉक्स पे किया। लेकिन अगर आप उसका नतीजा देखें तो उनकी पार्टी जो शोर मचा रहे हैं और जो समर्थन कर रहे हैं अखिलेश यादव जैसे लोग,
जो खुद ही हमेशा भ्रष्टाचार के नाम पर बैलेट बॉक्स की चोरी करने में हमेशा बदनाम किए गए कि उनके समय पर बॉक्स उठा लिया जाता है। अब वो वही चाहते हैं कि भाई अब वो शोर मचा रहा है। मेरा कहने में था चोर मचाए शोर का एक और भी नारा है कि वो चोर जो था पहले चोरी करता था, अब वो शोर मचा रहा है कि मेरे को चोरी करने को नहीं मिल रही है। आप 65 लाख लोगों के नाम हटाए दे रहे हैं, मैं उनसे वोट करा सकता था। मैं इस सिक्के के इस पहलू को भी ऐसे भी देखता हूँ कि वो सोच रहे हैं कि हमारा वोट चोरी हो रहा है, जो चोरी का वोट था वो हमारा हटा रहे हैं, तो वो कैसे होगा? यानी कि जो जेन्युइननेस आना चाहिए, जब वहाँ उनकी सरकार ही नहीं है तो फिर वोट चोरी का मसला उठा कैसे उठा? सबसे बड़ा सवाल तो ये। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। तो हम बात कर रहे थे कि चोर मचाए शोर की। सवाल यह है कि अब इलेक्शन तो हुआ नहीं, अगर बिहार का मुद्दा अगर उठ रहा है, बिहार में इलेक्शन है, तो इलेक्शन से पहले चोरी वोट की कैसे हो सकती है? मतदाता सूची से अगर नाम हटाए गए उन लोगों के जो हैं ही नहीं, जो रह ही नहीं गए हैं, जिनकी डेथ हो चुकी है या जो बाहर रह रहे हैं, उनका वोट यहाँ पर नहीं है, किसी दूसरे प्रदेश में शिफ्ट हो गए हैं, तो इसमें कोई गलत भी नहीं है। आने वाले समय में एक नया नाम दिया है सचदेवा साहब ने, जियो टेररिज्म के। अब इससे देश को सावधान रहने की ज़रूरत है। हालांकि बीच में काफ़ी ऐसी मुश्किलातें आई हैं, लेकिन भारत सरकार ने लगातार मुस्तैदी के साथ काम किया है, जिससे कि पड़ोसी देशों जैसे हालात भारत में उत्पन्न नहीं हो पाए। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।